इस रोड से आ रहा था, मैं जा रहा था अलवर गेट माल डिलीवरी करने के लिए और दोनों तरफ से रास्ते खुले हुए थे और चंदगारी दोनों तरफ काम चल रहा था और मैं गाड़ी लेकर निकला। ऊपर बिल्डिंग का काम चल रहा था। हाँ, उसमें मेरी गाड़ी में चंदगारी पीछे से बाइक वाला आया, उसने बोला गाड़ी में धुआं निकल रहा है। उस प्रकार में पूरा माल को नीचे गिराया, इस वजह से मेरा हाथ भी जल गया पूरे। और उसी टाइम पर कैंपर वाला आ गया था पानी लेके, उसकी वजह से मेरा आधे से ज्यादा पूरा माल जल चुका है। क्या लगता है किसकी लापरवाही है? पुलिया वालों की लापरवाही, नहीं कोई गार्ड था, नहीं रास्ते बंद कर रखे थे इन लोगों ने और दोनों रास्ते खुले हुए थे। ठीक है, नाम बताओ आपका। मेरा नाम राहुल।